रोटावेटर का सबसे ज्यादा खराब हो जाने वाला पार्ट, जिससे हजारों किसान परेशान हैं, और वो है इसके ब्लेड्स। कड़क मिट्टी, पत्थर, जड़ें लोकल ब्लेड इन्हें झेल नहीं पाता। लेकिन महिंद्रा के रोटावेटर में लगे हैं ओरिजिनल बोरॉन स्टील ब्लेड्स। इनकी फौलादी मजबूती मिट्टी को सिर्फ काटती नहीं, बल्कि उसे भुरभुरा बना देती है। ये घिसते बहुत कम है और चलते सालों साल है। लोकल का खर्चा छोड़िए और मजबूती घर लाइए। असली पार्ट्स के लिए आज ही अपने नजदीकी महिंद्रा डीलर से मिले और हमें फॉलो करके जरूर जाना।